मिस डिम्पल जी, आपके लिए बहुत ही प्यारा शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा ना, क्योंकि मैंने इस शायरी को सिर्फ और सिर्फ आपके लिए बनाया है। चलिए फिर शायरी स्टार्ट करते हैं। डिम्पल जी, दो बातें आपसे की तो दिल का दर्द खो गया। डिम्पल जी, कि दो बातें आपसे की तो दिल का दर्द खो गया। लोगों ने हमसे पूछा तुमको क्या हो गया, क्या हो गया। हम तो बस यूं ही मुस्कुरा कर रह गए। डिम्पल जी, कि हम तो बस यूं ही मुस्कुरा कर रह गए। अब कैसे कहें हमें भी किसी से प्यार हो गया, हमें भी किसी से प्यार हो गया। आई लव यू डिम्पल जी, आई मिस